Hello, my dear students. Welcome to Success Mantra. I know many of you after your CLAT examination are actually puzzled. बहुत सारे स्टूडेंट्स के माइंड में ये क्वेश्चन है कि अब CLAT तो हो गया, now what? So even I understand and even I guide this to each and every student of mine that backup option, second option is always important. We all know you are going to get an LUs. But then again, you should have preparation for your backup. You should have a preparation. Maybe your mind changes. Maybe things and circumstances are not in your favor tomorrow. Maybe you want to explore something else. So in those particular situations, you should always be aware ki after CLAT, aapke paas kya kya options available hain. After CLAT, if you want to proceed ahead with your particular field only, तो आप किन किन और examinations को target कर सकते हैं, आप किन particular directions में अपने आप को spread कर सकते हैं, वो आज हम लोग इस video से समझेंगे. I hope this is going to be really important and beneficial for all of you. So just stay with me here and understand each and every point which I am guiding you. Now, moving ahead, first of all, just a moment. First of all, here I present the exam list. So we can see यहाँ पर हमारे पास एक exam list है जो उन सभी students के लिए important है जिन्होंने just अभी 1st December को CLAT examination दिया है. So ALIT examination तो हमारा कल ही है 8 December को, right? And I know many of you are going to appear in it. Remaining examinations upcoming हैं, ठीक है? But you should know कि ये exams भी हमारे पास हैं and we can move ahead with these particular examinations also. So अभी time नहीं निकला है, अभी आपके पास time है. Of course for ALIT it is gone, right? But for the remaining other examinations time is still in your hands. So what for SLAT too, right? But then remaining other examinations are still waiting for you. तो यहाँ पे आप अपना target set कर सकते हैं. यहाँ पर आप ये डिजाइन करके अपने माइंड में चल सकते हैं कि मुझे कैसे कैसे इनके एप्लीकेशंस फॉर्म को फिल करना है, कब फिल करना है, कब एप्लीकेशन ओपन होगा, व्हेन एडमिट कार्ड्स विल बी आउट, ईच एंड एवरीथिंग विल बी नोटिफाइड टू यू ऑल थ्रू अस. बट देन अगेन यू हैव टू प्रिपेयर योर माइंड ऑन हाउ यू आर गोइंग टू प्रेजेंट योर सेल्फ ओवर देयर. आप कैसे प्रिपेयर करने वाले हैं और कैसे आप इन सभी एग्जामिनेशन में अपीयर होने वाले हैं, ठीक है? सो इन सभी एग्जामिनेशन को जनरली हम लोग बोलते हैं नॉन क्लैट एग्जामिनेशन, ठीक है? Now non-CLAT examinations are going to give you a very broader ambit. So if, देखो हम जब exam देते हैं ना तो हमें सबसे अच्छा idea हो जाता है कि क्या होने वाला है. So if you have this idea, if you are pretty sure in your mind कि नहीं मेरा CLAT exam अच्छा नहीं हुआ है, like if you are sure with this feeling, तो मैं आप लोगों को यही suggest करूँगी that you start preparing for these non-CLAT examinations. Because any which ways these examinations are going to be your Ramban over there. ये एग्जामिनेशंस वहाँ पे आपको हेल्प करेंगे जहाँ पे आपका लॉ करने का एक जो सपना है ना, जो ड्रीम है, जो गोल है, वो वैनिश नहीं होगा. सो दिस इज़ द बैकअप ऑप्शन, दिस इज़ द नेक्स्ट ऑप्शन विच यू शुड गो फॉर. इनफैक्ट अगर कोई श्योर भी है तो मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूँगी दैट टू एक्सप्लोर मेनी एग्जामिनेशंस, टू एक्सप्लोर द डिफिकल्टी लेवल, यू शुड एटलीस्ट अपीयर. आप अटेम्प्ट तो दे ही सकते हैं, अटेम्प्ट ऑलवेज गिव्स यू वंडरफुल एक्सपीरियंसेस. सो this is the exam list. We have ALIT on 8th December and the remaining examinations upcoming: LSAT, SLAT, MHCET, CUET, UG, QLE examination जो Christ University के लिए होता है, and then MEGUAT जो NLU मेघालय का examination है. Now, let me tell you in detail about all these examinations. First of all, हमारे पास ALIT examination है, so I understand इसके बारे में बात करना is next to waste because ये exam कल ही है. So आप लोगों ने जिसने ये exam भर दिया है, ये उनके लिए थोड़ा beneficial हो सकता है कि एक memory catch कर सकते हैं आप लोग कि आपका ये जो examination है, this is for NLU Delhi, right? Plus this examination is going to open your gateway for BA LLB undergraduate program in NLU Delhi. और जिन students ने CLAT PG दिया है वो ALIT PG को भी target कर सकते थे, right? तो वहाँ पर हमारे पास LLM programs भी available हैं. एनुअली होता है ये एग्जामिनेशन. पहले ऐसा होता था कि ये साइकिल बीच में होती थी, बट अब ये एग्जामिनेशन भी CLAT के साथ साथ दिसंबर में ही होता है, ठीक है? देन एलिजिबिलिटी, यहाँ पर आपकी क्लास ट्वेल्थ में 50% मार्क्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, राइट? देन ड्यूरेशन इस एग्जामिनेशन की 1.5 आवर रहेगी एंड टोटल 150 मार्क्स का ही आपका एग्ज़ाम रहने वाला है. इंग्लिश, जनरल नॉलेज,
लीगल एप्टीट्यूड यहाँ पर ना के बराबर पूछा जाता है, ठीक है. सो रीजनिंग मैथ्स ये इंपॉर्टेंट एरियाज हैं यहाँ पर. लीगल एप्टीट्यूड इज़ नॉट आस्ड ओवर हियर एज कंपेरिजन टू क्लैट, तो बिल्कुल भी नहीं होता है, ठीक है. मार्किंग स्कीम +1 एंड 0.25 सेम रिमेन्स एज क्लैट एग्जामिनेशन. एंड दिस इज़ द वेबसाइट विच यू कैन गो फॉर. दिस इज़ द वेबसाइट वेयर यू कैन टारगेट एंड यू कैन कैच द अपडेट्स रिगार्डिंग दिस एग्जामिनेशन. बट देन अगेन आई एम सेइंग इट इज़ टू बी हेल्ड टुमारो एंड 8th December. सो दिस इज़ समथिंग वेयर यू विल फॉल शॉर्ट ऑफ टाइम, और आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है इस एग्जामिनेशन को अब कवर करने के लिए. इनफैक्ट मैं ये कहूँगी कि जो जो स्टूडेंट्स वो हैं जिन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म इस एग्जाम के लिए भर दिया है, अब चिल करने का टाइम है, अब बिल्कुल रिलैक्स करने का टाइम है. अब जितनी प्रिपरेशन होनी थी बेटा हो गई है, अब सिर्फ जाओ एग्जाम में और रॉक ऑन. नाउ मूविंग अहेड टू नेक्स्ट एग्जामिनेशन विच इज योर एलसैट एग्जामिनेशन. सो अगेन दिस इज अनदर लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन, और यहाँ पर आपके पास फिर से वही BA, LLB, LLM के लिए ऑप्शन अवेलेबल है. डिफरेंट लॉ स्कूल्स इस एग्जामिनेशन के अंडर फॉल करते हैं. दिस इज लिस्ट ऑफ वास्ट लिस्ट ऑफ लॉ स्कूल्स जो इस एग्जामिनेशन के थ्रू आपको एडमिशन ऑफर करते हैं, ठीक है. सो ऑफकोर्स दीज आर दी प्राइवेट लॉ स्कूल्स, जहाँ पर हमारा एक बहुत ही फेमस नेम है जिंदल ग्लोबल लॉ स्कूल एंड सिचुएटेड इन सोनीपत. सो यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट दिस लॉ स्कूल, दिस इज़ वेरी फेमस. एंड देन UPES देहरादून, ये सब लॉ स्कूल्स जो हैं वो LSAT के ब्रैकेट में फॉल करते हैं. तो अगर आप LSAT देते हैं तो आप इन एग्जामिनेशन इन कॉलेजेस के लिए एलिजिबल हो सकते हैं, राइट. नाउ लेट मी टेल यू द मोर डिटेल्ड स्ट्रक्चर ऑफ दिस एग्जामिनेशन. सो टिपिकली ये एग्जाम मई में होता है. दिस इज़ दी सजेस्टेड डेट, मई के आसपास ये एग्जाम होता है. 2 hours 20 minutes का ये एग्जाम रहता है. यहाँ पर 92 से लेकर के 100 क्वेश्चंस आपके पास पूछे जाते हैं. सो द सेक्शंस विच आर आस्क्ड ओवर हियर आर लॉजिकल रीजनिंग, एनालिटिकल रीजनिंग, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन एंड क्रिटिकल थिंकिंग. सो क्रिटिकल थिंकिंग इज मोर ऑफ योर क्रिटिकल रीजनिंग, राइट. अगेन यू सी वन वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन मिसिंग ओवर देयर बिकॉज दैट इज माई सेक्शन. सो आई फील सो बैड फॉर इट दैट लीगल रीजनिंग इज स्टिल नॉट अवेलेबल इन दिस पार्ट. देन no negative marking is there in this examination and the website is here. So if you want to track the updates for this examination, I would suggest this is a very good go. So you can go for this exam, right. Now SLAT examination. So this is Symbiosis Law School. This is a very famous law school. This is a very prosperous name which is in the minds of each and every student. But then again, when I teach you about these examinations, I always tell you which exam to be focused upon and which to be not. No doubt Symbiosis Pune, Symbiosis Noida, they have a very good name, right? They are very, very famous examinations. But you should always focus on one most important thing. You are going to target these examinations. What after these examinations? If tomorrow you clear Symbiosis exam, so you are going to enter into the world of Symbiosis University. So you should know that that's very expensive university. Not everyone is able to afford it. This is what not every child knows. So why I'm delivering this to you is to make your mind stable for this. Ki agar aapko lagta hai that you are going to target this, make yourself very stable for this, that you are going to have very handsome expenses over there. Now, so again you have the option for BLLB and BBLLB programs, and you have the availability of this law school at Pune, Noida, Hyderabad and Nagpur. Pune and Noida are very, very famous for this. Then so it is annually held in May, and class 12th or 45% मार्क्स आपको यहाँ पर सिक्योर करने होते हैं, राइट. अभी भी ये वाला एग्जाम आपका इस बार बहुत नियर है, राइट. 150 क्वेश्चंस यहाँ पे आपके पास आते हैं और 2 hours का टाइम पीरियड होता है. नो नेगेटिव मार्किंग इज देयर अगेन. जनरल इंग्लिश, जनरल नॉलेज, लीगल रीजनिंग, लॉजिकल रीजनिंग एंड क्वांट्स. सो अब जैसे हमारे पास ये एग्जाम भी इट इज़ वेरी नियर, सो व्हाट वी कैन सी इज कि यहाँ पर आपके पास सारे के सारे वही सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं जो सब्जेक्ट्स आपने क्लैट में पढ़े हैं. सो दिस इज गोइंग टू एक्ट मोर ऑफ एज रिविजन फॉर यू ऑल, राइट. अपार्ट फ्रॉम दैट आप लोगों को ये भी देख करके चलना है कि क्योंकि इन एग्जामिनेशंस का एम्बिट बहुत ब्रॉडर हो जाता है जहाँ हमारे पास नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है. स्लैट का हमारे पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत इजीली अवेलेबल नहीं होता है क्योंकि बाहर नहीं निकलता है ये पेपर. सो इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर अस टू ग्रैब द PYQ ऑफ स्लैट एग्जामिनेशन, राइट. एंड दिस इज ऑल्सो वेरी मच नियर टू यू. सो नाउ दोज हु आर ऑलरेडी अप्लाइड फॉर इट, दोज हु आर रेडी फॉर इट, ऑल द वेरी बेस्ट, राइट. नाउ
दिस इज़ दी मोस्ट टारगेटेड एग्जाम आफ्टर योर क्लैट एग्जामिनेशन एंड एलेट एग्जामिनेशन. आई वुड सजेस्ट ऑल ऑफ यू टू फिल द एप्लीकेशन फॉर्म फॉर इट बिकॉज MHCET गिव्स यू अ चांस टू एंटर इन टू द यूनिवर्सिटीज ऑफ महाराष्ट्र. सो यहाँ पर हमारे पास जो जो ऑप्शन अवेलेबल हैं वो बहुत ही अच्छे एरियाज हैं. आप वहाँ पर जा करके एक बहुत अच्छा वेंचर हासिल कर सकते हैं. LLB कोर्स 3 ईयर एंड 5 ईयर बोथ दी एग्जामिने बोथ दी कोर्सेज आर देयर थ्रू दिस एग्जामिनेशन. सो यू हैव GLC मुंबई, बहुत ही अच्छा कॉलेज है, राइट? सो इट इज़ इक्विवेलेंट टू दैट पोजिशन विच CLC इन दिल्ली इज़ हैविंग. ठीक है, जैसे हमारे पास दिल्ली में कैंपस लॉ सेंटर की पोजिशन है ना, बिल्कुल वैसी ही पोजिशन मुंबई में GLC की है. ठीक है, फ्रीक्वेंसी ये आपका अप्रैल मई में होगा. 45-50% मार्क्स आपको यहाँ पर चाहिए. 150 मार्क्स का, 150 क्वेश्चंस का ये आपका एग्जाम रहता है. 1.5 आवर्स का आपके पास टाइम होता है. नो नेगेटिव मार्किंग इज देयर. लीगल एप्टीट्यूड, जनरल नॉलेज, लॉजिकल रीजनिंग एंड इंग्लिश. तो एक बहुत बेटर प्लस पॉइंट ये है कि क्वांट्स यहाँ पर आप लोगों के पास नहीं है. तो जब मैंने एग्जाम दिया था क्वांट्स तब भी नहीं था, बट मैंने ये नहीं दिया था बिकॉज आई डिड नॉट वॉन्ट टू गो टू महाराष्ट्र. बट आई वुड सजेस्ट जो भी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका एक टारगेट है, जो जाना चाहते हैं, दे कैन एटलीस्ट गो ओवर देयर बिकॉज इवन आफ्टर दैट आई रियलाइज दैट वॉज अ वेरी गुड कैच विच आई हैव मिस्ड. सो वंस I have missed something, I don't want my students to miss that. That is why I'm suggesting MHCET का option आप ज़रूर अपने लिए open रखें और यहाँ पर आप ये examination ज़रूर दें, right? Now, moving ahead is CUET UG. So आज की date में सबके mind में CUET चढ़ा हुआ है, चढ़ना भी चाहिए क्योंकि आपके पास common level पर सारी की सारी universities इसके under आ रही हैं, whether central university, whether state university, private university, government university, deemed to be university, no matter. All the universities are falling under the bracket of CUET. So CUET तो अपने आप में एक बहुत major importance अपनी बनाकर आ गया है. CUET UG आप लोग दे सकते हैं. ठीक है, नेशनल लेवल एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, NTA ही कंडक्ट करा रहा है इसको. सो यू हैव द एक्सेस टू BLLB कोर्स ओवर हियर ऑल्सो, राइट? सो टॉप यूनिवर्सिटीज़ जो यहाँ पर हैं वो है JNU, BHU, IPU, दिल्ली यूनिवर्सिटी एंड जामिया. मेनी मोर यूनिवर्सिटीज़ आर देयर. सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वो यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनके लिए बच्चे स्टिल दे एस्पायर फॉर सिंस लॉन्ग. तो अभी बहुत हॉट एग्जामिनेशंस में चल रहे हैं क्लैट और CUET. अगर आपको 1% भी लगता है कि मेरा क्लैट मिस हो चुका है, क्लैट में मेरा स्कोर नहीं आ पाएगा, हिट हार्ड एंड स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर CUET UG. अभी आपके पास बहुत टाइम है और बहुत अच्छे से CUET UG पे आप अपनी पकड़ बना सकते हैं अगर क्लैट के लिए प्रिपेयर कर चुके हो तो. और अगर ऐसा लगता है कि मुझसे क्लैट मिस हो गया है, मैंने क्लैट फॉर्म ही नहीं भरा या आई डिड नॉट अटेम्प्ट इट, आई शुड हैव अटेम्प्टेड इट, डोंट मिस द फॉर्म ऑफ CUET. दिस इज़ अ वेरी गोल्डन अपॉर्चुनिटी फॉर यू टू हैव द विंग्स इन द फील्ड ऑफ लॉ. सो इस एग्जाम को आप लोग ज़रूर दें बिकॉज दिस इज एनी विच वे इज गोइंग टू हेल्प यू ऑल विद द लॉ फील्ड अलॉट. और यूनिवर्सिटीज़ तो देखो यार, दे आर वंडरफुल, राइट? सो यहाँ पर ये आपका अप्रैल मई में एग्जाम होने वाला है. अगेन 45-60% आपको चाहिए कैटेगरी वाइज डिविजन के बेसिस पर. ठीक है, हाइब्रिड मोड में ये एग्जामिनेशन होता है. ड्यूरेशन, लैंग्वेज पेपर जो है वो 45 मिनट्स का होता है और डोमेन्स जो भी आप चूज करते हैं, ठीक है, तो वो 45-60 मिनट्स के होते हैं और GT यहाँ पे आपका 60 मिनट्स का होता है. तो जैसे आप CUET एग्जाम में देखेंगे ना, हर पर्टिकुलर कोर्स के लिए रिक्वायरमेंट्स अलग अलग हैं. जैसे भी कोर्स आप चूज करते हैं, आई वुड नॉट सजेस्ट यू टू जस्ट स्टिक टू वन कोर्स. आई वुड सजेस्ट यू कि आप एक से ज़्यादा कोर्सेज भरें ताकि आपके पास ऑप्शन ज़्यादा अवेलेबल हों. ठीक है, जितना अच्छा एग्जामिनेशन है उतना ही ज़्यादा कॉम्पिटिशन भी है. नेगेटिव मार्किंग नहीं है यहाँ पर. एंड वॉट यू हैव नेक्स्ट ओवर हेयर इज डोमेन सब्जेक्ट्स हैं. तो कोर्स टू कोर्स, एग्जाम टू एग्जाम ये डिफर करता है. एंड जनरल टेस्ट आपके पास है, क्वांटिटेटिव पोर्शन है, रीजनिंग है, लॉजिकल एनालिटिकल, एंड देन जनरल नॉलेज, करंट अफेयर्स. सो लैंग्वेज टेस्ट भी होता है. CUET एग्जामिनेशन अपने आप में एक बंच फुल ऑफ अपॉर्चुनिटीज लेकर के आता है सबके लिए. तो ये चीज़ ज़रूर देखें कि आप उन सभी एरियाज को टारगेट कर सकते हैं जो एरियाज आपसे मिस हो गए हैं. ठीक है, मैं ये नहीं कहूँगी आप यहाँ पर सिर्फ BLLB के पोर्शन को चूज़ करना, नहीं. आपके पास अपॉर्चुनिटी है ना CUET में, आप और भी चीज़ें भर सकते हैं. यू कैन गो फॉर नॉर्मल BA कोर्स ऑल्सो. अगर आपका इंटरेस्ट BBA में है आप वो भी भर सकते हैं, आपका इंटरेस्ट BCA में है आप वो भी भर सकते हैं. सो यू हैव मल्टीपल ऑप्शन अवेलेबल ओवर हेयर. CUET एग्जाम बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज लेकर के आता है. अपना एम्बिट ओपन रखो, एक यूनिवर्सिटी को टारगेट नहीं, मल्टीपल यूनिवर्सिटीज को टारगेट करो, मल्टीपल कोर्सेज को टारगेट करो और उसके बेसिस पर आपकी रिक्वायरमेंट अलग आएगी. मे बी पॉसिबल आपको डोमेन सब्जेक्ट्स भी देने पड़े, आपको GT भी देना पड़े, आपको लैंग्वेज तो मस्त है ही.
तो इसके बेसिस पे आप अपना एग्जाम सेट करो. दिस इज वेयर यू कैन सेट योर एग्जामिनेशन ऑन योर ओन चॉइस. अपनी मर्जी से आप ये एग्जाम दे सकते हो, तो दे करके उसको आगे बढ़ो. दिस एग्जामिनेशन कैन ओपन योर गेटवेज वेरी क्लियरली. सो फॉर श्योर ये एग्जाम आप लोग अटेम्प्ट करें. देन क्राइस्ट यूनिवर्सिटी, बहुत बच्चों को नहीं पता होता है क्राइस्ट यूनिवर्सिटी के बारे में. सो यहाँ पे आपके पास लीगल फील्ड में कोर्सेज अवेलेबल हैं. BA LLB ऑनर्स है, BBA LLB ऑनर्स है, प्लस यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और डॉक्टरल प्रोग्राम्स भी हैं, राइट. सो दे ये BCI से अप्रूव्ड है. बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है इसके बारे में, ठीक है. ये भी आपका अप्रैल मई में होने वाला एग्जामिनेशन है. 45-60% आपकी एलिजिबिलिटी यहाँ पर भी मार्क्स में चाहिए. हाइब्रिड मोड में एग्जाम होता है. 120 मिनट्स हैं, प्लस 1 मार्क्स पॉजिटिव एंड 0.25 आपकी नेगेटिव मार्किंग है. इंग्लिश लैंग्वेज है, जनरल नॉलेज, करंट अफेयर्स है, रीजनिंग है, डेटा एनालिसिस है एंड डेटा इंटरप्रिटेशन है. स्टिल माई बैड, लीगल इज नॉट देयर. स्टिल जिन लोगों को लगता है ये सेक्शंस उनके स्ट्रांग हैं और प्रिपेयर हो चुके हैं, उसको थोड़ा सा और पॉलिश करके आप इस एग्जाम में बैठ सकते हैं. इट इज़ नॉट वेरी एक्सपेंसिव, बट येस इट इज़ एक्सपेंसिव, राइट. सो ऐसा हो सकता है कि आप एक चांस इस यूनिवर्सिटी को ज़रूर दे सकते हैं. अब ये एक ऐसा पार्ट है जो बहुत सारे स्टूडेंट्स जो सुन रहे हैं उनके लिए बिल्कुल न्यू है, ठीक है. सो मैगी UAT इज NLU मेघालय. NLU मेघालय जो है वो अपना खुद का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करता है 5-year लॉ UG प्रोग्राम्स के लिए, ठीक है. तो यहाँ पर BA LLB ऑनर्स है, BBA LLB ऑनर्स है एंड BS LLB है डेटा साइंस. सो यू शुड ऑफ कोर्स टेक अ चांस फॉर दिस. अगर आपका थोड़ा सा भी टिल्ट है इस साइड पर, ठीक है, तो दिस इज गोइंग टू बी अ वेरी गुड अपॉर्चुनिटी फॉर यू. नाउ वंस इन अ ईयर होता है ये. क्लास 12th में यहाँ पर 60% मार्क्स आपको चाहिए ही चाहिए. 100 मार्क्स का एग्जाम है, 100 मिनट्स की ड्यूरेशन है, रिटन पेपर है प्लस पर्सनल इंटरव्यू है. बस यहीं पर बच्चे अटक जाते हैं एंड दे पुट अ फुल स्टॉप ओवर देयर और वो नहीं देते हैं, ठीक है. सो यू हैव लीगल एप्टीट्यूड ओवर देयर, लॉजिकल है, करंट अफेयर्स है, मैथ्स है, जनरल स्टडीज है, लैंग्वेज एंड जनरल साइंस है. ज़रूर सिलेबस आपका थोड़ा सा वास्ट हो चुका है, बट हाँ एक वेंचर है, एक एडवेंचर है, तो इसको आप ज़रूर एक बार टेस्ट करके देख सकते हैं, ठीक है. बिकॉज मे बी पॉसिबल कि अलग से वो अपना एग्जामिनेशन करा रहे हैं तो उनकी पॉलिसीज अलग रहेंगी, उनका ये एजेंडा एग्जाम बेसिस का अलग रहेगा, उनका ये चॉइस अलग रहेगा. बट हो सकता है कि वहाँ पर चीज़ें आपको थोड़ी डिफरेंट मिले एंड इफ़ यू हैव दैट कैलिबर, इफ़ यू फील कि हाँ ये एक मेरे लिए गुड चॉइस हो सकता है, आई वुड सजेस्ट एक बार आपको ट्राई ज़रूर इस एग्जाम को देना चाहिए, ठीक है. सो दीज वर ऑल दी ऑप्शंस विच आई कुड टेल यू जो आप क्लैट के बाद परस्यू कर सकते हैं. सो आई सजेस्ट यू ऑल टू एटलीस्ट गो फॉर दीज ऑप्शंस एंड मेक योर एम्बिट, मेक योर एरिया मोर ब्रॉडर. बिकॉज हमें नहीं पता व्हेन सिचुएशंस आर गोइंग टू बी चेंज्ड, व्हेन सर्कमस्टांसेस आर गोइंग टू बी चेंज्ड. फिर हमें एकदम से लगता है वक्त बदल गया, हालात बदल गए, सब इधर से उधर हो गया. उस सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए, उस सिचुएशन को बिगिनिंग से कॉम्बैट करने के लिए आई वुड सजेस्ट ऑल ऑफ यू टू बी प्रिपेयर्ड विद ऑल दिस. आप लोग इस वीडियो को बहुत अच्छे से देखें, बहुत अच्छे से समझें और उसके बाद अपना माइंड प्रिपेयर करें कि आगे आपको किस फील्ड में जाना है. कोई भी कंफ्यूजन होती है, वी ऑल आर हेयर. एंटायर सक्सेस मंत्रा इज देयर टू हेल्प यू आउट. इनफैक्ट नॉन क्लैट एग्जामिनेशंस के लिए कैसे प्रिपेयर करना है, कब प्रिपेयर करना सही टाइम है और इसके लिए आपको क्या क्या और हेल्प या फिर किस तरीके की असिस्टेंस प्रोवाइड हो सकती है, वी सक्सेस मंत्रा इज हेयर टू हेल्प यू फॉर दैट. सो till then stay tuned to us and stay tuned for more upcoming updates. Thank you.